कफ सिरप बटल किली फसीगला साप एमिति एक घटना देखा मिली भुवनेश्वर में एक नाग साप कफ सिरप बटल गिली फसी जाइथिबा देखा मिलता। दीर्घ समय धरी बटलटी को बाहर करने को संघर्ष कर विफल होगा पर सापटर जीवन बंचाई किछि स्वेच्छासेवी माने साप पाटिरु कफ सिरप बटल बाहर कर सापटीर जीवन बंचाई। ब्यूरो रिपोर्ट गीतांजलि न्यूज।